दोस्तों, अभी तक आप भीख मांगने वालों से छुट्टा पैसा नहीं है बोलकर वहां से निकल लेते थे, लेकिन अब तो आपको पैसा देना ही पड़ेगा, क्योंकि बिहार के बेतिया रेलवे स्टेशन में भीख मांगने वाले राजू प्रसाद ने एक अनोखा तरीका अपनाया है। राजू पिछले 30 साल से भीख मांगकर अपनी जिंदगी जी रहे हैं, लेकिन कैशलेस के चलते कुछ समय से बहुत परेशान थे। इनका कहना है कि लोग कहते थे कि छुट्टे पैसे नहीं है, फिर राजू ने अपना बैंक में खाता खुलवाया और अब ये छुट्टे पैसे नहीं लेते। आप देख सकते हैं कि राजू अपने गले में QR कोड लटकाए हुए हैं और सीधे अपने अकाउंट में पैसे भेजने को कहते हैं। राजू का स्मार्ट आइडिया आपको कैसा लगा, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।